हो गया अभी शायद एक टेस्ट मैच है, थोड़ा लंबा चलेगा। क्रिकेट एंजॉय मेरी शायरी, मैं रामानुजन ऑथर से लिखता हूँ। रामानुजन पुराने लोगों को पता है, बट नए लोगों के लिए माय नेम इज राम, वाइफ नेम इज अनु, इट्स रामानु। तो शादी के बाद ऑल थिंग्स यू हैव टू डू इन जॉइंट वेंचर। तो ये दिल का करीबी का मामला है, तो मिसेस को तो लेना ही पड़ेगा। तो ये रामानु, तो मेरी शायरी वर्ड मेरे लिए वैसे तो मुझे लगता है, क्योंकि जब भी लिखता हूँ तो आई कैंट स्टॉप माई सेल्फ, तो लिखते लिखते इट बिकम्स गजल। तो उसके ऊपर मैंने मेरी शायरी लिखी है। इट इज़ अ स्टार्टर, बाद में मेन कोर्स आ गया, तो पूरा पैकेज है, इसमें शराब है। मेरी कलम और कागज़ का है कुछ अजीब सा याराना, मेरी कलम और कागज़ का है कुछ अजीब सा याराना। दोनों आते हैं करीब लिखने के लिए बस शायरी का तराना, दोनों आते हैं करीब लिखने के लिए बस शायरी का तराना, पर वो होते हैं जुदा दिखकर पूरी गजल का फसाना। कोर्स यंगस्टर, ये आपका दिल का करीबी मामला है सर। कुछ लोग इससे गुजरे हुए हैं, कुछ लोग गुजर रहे हैं और कुछ गुजरने वाले हैं। ये गजल लिखते टाइम मैं भी बहुत हंस रहा था, अभी भी हंस रहा हूँ। सब्जेक्ट क्या रहेगा? एनीबॉडी गेस? ब्रेकअप। एक ब्रेकअप की जरूरत है। अच्छा शायर बनने के लिए, मेरे जैसा नहीं, ठीक है, एक अच्छा शायर बनने के लिए एक ब्रेकअप की जरूरत है। बस इसके लिए एक गर्लफ्रेंड की भी तो जरूरत है। वाइफ से तो ब्रेकअप नहीं हो सकता। आपका तो पता नहीं गर्लफ्रेंड की क्यों जरूरत है, हाँ पर मुझे गर्लफ्रेंड ब्रेकअप के लिए बहुत जरूरी है। जैसे नई फसल के लिए पुरानी फसल का कटना जरूरी है, जैसे नई फसल के लिए पुरानी फसल का कटना जरूरी है, वैसे ही बढ़िया शायरी लिखने के लिए दिल का टूटना जरूरी है। और ये दिल टूटने के लिए ब्रेकअप जरूरी है। जैसे जमीन उपजाऊ होने के लिए कड़ी धूप में तपना जरूरी है, जैसे जमीन उपजाऊ होने के लिए कड़ी धूप में तपना जरूरी है, वैसे ही बढ़िया शायरी लिखने के लिए ब्रेकअप में टूटे दिल का तड़पना जरूरी है। अब इस टूटे दिल में दिल को दर्द भरी शायरी लिखकर सहलाना भी तो जरूरी है। ब्रोकन हार्ट, यू हैव टू टेक केयर ऑफ दैट। अब इस टूटे दिल को दर्द भरी शायरी लिखकर सहलाना भी तो जरूरी है। इस दर्द भरे माहौल में 1-2 महीने का वक्त निकलना भी जरूरी है। तभी तो कुछ तो शायरी बनेगी, 1-2 महीने तो निकलने चाहिए। इस दर्द भरे माहौल से 1-2 महीने का वक्त निकलना भी जरूरी है। इस तपती धरती को बारिश का, इस तपती धरती को बारिश का, वैसे ही इस तड़पते दिल को एक नई गर्लफ्रेंड का इंतजार जरूरी है। अब इस इंतजार में इस टूटे दिल का पिघलना जरूरी है। अब इस इंतजार में इस टूटे दिल का पिघलना जरूरी है। अब इस टूटे तड़पते इंतजार की आग में पिघलते दिल पर नई दोस्ती की बारिश बरसना जरूरी है। अब इस नई दोस्ती में रोमांस वाली शायरी लिखना भी तो जरूरी है। इस कायनात की तरह मेरी भी ये कहानी है, हम दोनों को इसी दौर से गुजरना जरूरी है। हम दोनों को इसी दौर से गुजरना जरूरी है, तभी तो अच्छी फसल का उगना और बढ़िया शायरी लिखना मुमकिन है। तभी तो अच्छी फसल का उगना और बढ़िया शायरी लिखना मुमकिन है। इसी तरह साल में फिलहाल एक तो ब्रेकअप जरूरी है। मेरे पास अल्फाजों का समंदर है, मेरे पास अल्फाजों का समंदर है, पर वो भी तो काफी नहीं है। हर एहसास बयां कर सकूं उन बूंदों की भी इसमें कमी है। यादों की कीमत वो क्या जाने जो खुद यादों को मिटाया करते हैं। यादों की कीमत वो क्या जाने जो खुद यादों को मिटाया करते हैं। यादों की कीमत तो उनसे पूछो जो यादों के सहारे जिंदगी बिताया करते हैं। कभी ये मेरा है, इज एप्लीकेबल फॉर मी फॉर ओल्ड एज। यादों को याद करना अब याद नहीं रहता, यादों को याद करना अब याद नहीं रहता। शायद ये उम्र का तकाजा है,
क्या क्या याद रखना ये भी तो याद नहीं रहता है। तो उसको पता चल रहा है कि कुछ नहीं यार, कुछ नहीं, दाल नहीं निकल रही। ऐसे कम होती है दोस्ती प्यार इश्क मोहब्बत की रवानी, ऐसे कम होती है दोस्ती प्यार इश्क की रवानी। एक मुलाकात जरूरी है से लेकर अब तो एक भी मुलाकात की जरूरत नहीं तक की कहानी। क्यों मैं तुझसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, क्यों मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ। आप मिलने नहीं आओगे ये पता है, फिर भी तेरा रोज इंतजार करता हूँ। अभी फुर्सत है, ये फुर्सत से सुनिए। अब तो ये फुर्सत की बात है, अब तो ये फुर्सत की बात है। दिल में हो लगन तो फुर्सत ही फुर्सत होती है, दिल में हो लगन तो फुर्सत ही फुर्सत होती है। पर जब भर जाए दिल तो फुर्सत को फुर्सत नहीं होती। फुर्सत को फुर्सत से ढूंढोगे तो फुर्सत से ही मिलेगी, फुर्सत को फुर्सत से ढूंढोगे तो फुर्सत से ही मिलेगी। पर अगर सच्ची चाहत हो रही हो दिल में तो फुर्सत को फुर्सत की जरूरत नहीं होगी। अब ये देवदास बन चुका है, ये देवदास वाली। तेरी गैर मौजूदगी में तेरी मौजूदगी का एहसास क्यों है, तुझे मिलकर भी फिर मिलने की आस क्यों। तुझे पाने की ख्वाहिश तो है पर हमेशा खोने का डर क्यों है। मेरी दुनिया अलग है पर इसमें तेरी खास जगह है। तेरी भी तो दुनिया अलग है पर उसमें मेरा बसेरा है। तू नहीं आसपास फिर भी तेरे पास होने का एहसास क्यों है। तेरी और मेरी राहें अलग पर दोनों की एक ही मंजिल क्यों है। मेरे हर दर्द का मरहम तू क्यों है और मैं तेरे सुकून की वजह क्यों है। तेरे दिल की खुशी मेरे होठों पर क्यों है और मेरे दिल का दर्द तेरे आंखों में क्यों है। मेरी हर बात में तेरा ही नाम क्यों है और तेरी खामोशी में मेरे दिल का शोर क्यों है। तेरे दिल में मेरी धड़कन क्यों है और मेरे सांसों में बस तेरी खुशबू क्यों है। मेरे ख्वाबों में रोज तेरा आना क्यों है, मेरे ख्वाहिशों में बस तेरी ख्वाहिशों में बस मेरी आरज़ू ही क्यों है। मेरे रेत से अरमानों में तेरी इबादत की नमी क्यों है। कभी ना जुदा हो जाए ऐसे हमें राबता क्यों है। अपनी इस दोस्ती पर सवाल तो बहुत है पर उस पर हम दोनों का एक ही जवाब क्यों है। मैं जमीन और आसमां फिर भी हम दोनों का फर्क पर मिलना जरूरी क्यों है। हमारी ढेर सारी बातों में ये खामोशी क्यों है। हमें एक दूसरे पर इतना एतबार क्यों है। अपनी इस बेइंतहा चाहत में इतनी सच्चाई क्यों है। पता नहीं हम दोनों में इतना याराना क्यों है। हम दोनों थे अनजान पर आज एक जान क्यों है। हम दो जिस्म मगर एक जान क्यों है। अभी सीरियस हो गया थोड़ा फन। ये मोहब्बत है जनाब, ये कमाल तो करती है, ये हमें कभी माला माल तो कभी कमगाल करती है। ये अधूरी होकर भी पाने की खुशी देती है, ये अधूरी होकर भी पाने की खुशी देती है। ये खुदा की खिराफत है इसलिए तो खत्म नहीं होती। ये खुदा की खिराफत है इसलिए खत्म नहीं होती है। खुश नसीब है वो जिन्हें किसी से मोहब्बत होती है। चांद को तो मैं रोज देखता हूँ, चांद को तो मैं रोज देखता हूँ पर ये रोज नया सा लगता है, पर ये रोज नया सा लगता है। लोगों का तो पता नहीं पर वो दाग मुझे आज भी प्यारा लगता है, पर वो दाग मुझे आज भी प्यारा लगता है। हर रोज मिलना कहाँ होता है, अभी मिलना बंद है। हर रोज मिलना कहाँ होता है, बस अब एहसास ही काफी होता है। ख्यालों ने की है तेरी गुजारिश, एक लम्हे के लिए ख्याल बन गया। ख्यालों ने की है तेरी गुजारिश, एक लम्हे के लिए ख्याल बन के तो आ जाओ। हर ख्याल पर हो तेरी दस्तक, इस बेख्याली में तुम यूं ही आ जाओ। तुम कुछ न कहकर भी सब कुछ कह जाते हो हमसे और हम सब कुछ कहकर भी कुछ नहीं कह पाते तुमसे। हम सब कुछ कहकर भी कुछ नहीं कह पाते तुमसे। होती है जब भी बातें तुम्हारी हमसे, जब भी होती है हमारी बातें तुमसे
दिल को कहना होता है कुछ और पर हम कुछ और ही कह जाते हैं तुमसे। क्या खुशी है तुम्हारी, कल यार से पूछा हमने क्या खुशी है तुम्हारी, पर उनकी दिल की रहमत तो देखो, बस वक्त मांगकर हमारा उन्होंने जान बख्श दी हमारी। इसके बाजार में आज तक कई दफा दाव पर लगा है ये दिल, इसके बाजार में कई दफा दाव पर लगा है ये दिल, पर न किसी पर कभी भी फिदा हुआ है दिल। बहुत अशरफियों की बोली से तोला गया है दिल, पर न कभी बिका है दिल, पर न कभी बिका है ये दिल। पर आज ये बस आपकी इस मासूम चाहत पर मुफ्त में ही लुट गया है दिल। अब शायर है कुछ तो इमेजिनरी करते रहते हैं। हम कभी चांद तारों में उसे तलाशते हैं तो कभी खुदा से उसे मांगते हैं। हम कभी चांद तारों में उसे तलाशते हैं तो कभी खुदा से उसे मांगते हैं। न कोई इज़हार होता है न कोई मुलाकात। हम शायर है, हर ख्वाहिश को बस लफ्ज़ों में तलाशते हैं, हर ख्वाहिश को हम लफ्ज़ों में तलाशते हैं। बढ़िया आगे ये जो आपका दिल इस इमोजी सेंडिंग एनी मैसेज तो आपको एक इमोजी आ जाता है हार्ट वाला, उसमें बहुत लॉट ऑफ कलर्स आते हैं, उसमें वैरायटी में बहुत है। वॉइस कैन डू PhD इन दैट बट दे कांट अंडरस्टैंड द एग्जैक्टली फीलिंग व्हाट शी इज टेलिंग। तो स्टार्टिंग में तो आपको 10-12 मैसेज तो एक आधा मिल जाएगा, तो उसके ऊपर है आपका ये इमोजी वाला दिल बहुत है महंगा, आपका ये दिल बहुत है महंगा। मेरी शायरी के चंद अल्फाजों से शायद मुश्किल है इसे। ये स्टार्टिंग फेस है। हम मिलते कम पर दूरियां ही ज्यादा रहती है, हम मिलते हैं कम पर दूरियां ही ज्यादा रहती है। ये दोस्ती है सरकारी नौकरी जिसमें काम कम पर छुट्टियां ही ज्यादा रहती है। अभी इंतजार है, आदत लगाकर अपनी खूब गायब हो जाते हो, आदत लगाकर अपनी खूब गायब हो जाते हो। एक दीदार के लिए बहुत बेकरार करते हो, पर मिलते ही एक नजर में घायल करते हो, और मिलते ही एक नजर में घायल करते हो। ए यार यूं ही तुम मुझसे, ए यार यूं ही तुम रोज हमारा कत्लेआम करते हो। अभी वो इंतजार कर रहा है, उसको पता है वो कब आने वाली शी रोज। इंतजार की बेकरार तो जमीन को रहती है, इंतजार की बेकरारी तो जमीन को रहती है, वरना बारिश को तो पता है कब बरसने वाली है। अपने सब्र को जरा सा बेसब्र करके आना, अपने सब्र को जरा बेसब्र करके आना, न रहे खुद की खबर इतना बेखबर होके आना। अभी नेक्स्ट स्टेज ख्वाब है, ख्याल है। अब है आपके ही ख्वाब आपका ही ख्याल, अब है आपके ही ख्वाब आपका ही ख्याल। आपकी बस एक झलक से ही दिल का है ये बुरा हाल। ये गजल है, ये दर्द वाली, ये कंफ्यूज्ड। ए यार यूं ही तुम मुझसे बात करते हो या कोई प्यार व्यार भी करते हो, न इनकार करते हो न इकरार करते हो, बस एक झलक के लिए बेकरार जरूर करते हो। लबों पर चुप्पी आंखों से सवाल करते हो, अपने दिल के बवंडर का कभी इजहार नहीं करते। ए यार तुम हमसे कोई प्यार व्यार भी करते हो, हमें हमसे ही चुरा कर हम पर इख्तियार बरतते हो। एक मुलाकात के लिए दिल को सारा दिन तड़पाते हो। यूं ही जो सचकर मिलते हो तो हमारे जज्बातों से खेलते हो। हम पर पहरे है दुनिया की इसलिए छुपकर मिलते हो, और चंद लम्हे साथ रहकर फिर आंखों से ओझल हो जाते हो। पर दिल और एहसासों से हमेशा जुड़े रहते हो। मजबूरी है अब मिलना दुश्वार है तो ठंडी आहें भरते हो। आजकल नजरों से कम पर ख्वाबों में ज्यादा मिलते हो। ए यार तुम ये कैसा प्यार करते हो, ए यार पता है हमको कि तुम हमसे बहुत प्यार करते हो। सेल्फ डिफाइन कोई सोच रहा है
गोइंग ऑन। तो बीच में कभी फोटोज भेजते हैं, उसमें एक आया, मैंने एक जज किया था, एक फूल उठाकर एक फोटो भेजा, समझो हाथों से उसने उठाकर इन फूलों को अपने नाजुक हाथों से, उठाकर इन फूलों को अपने नाजुक हाथों से आपने उनकी तकदीर रोशन की है। पड़े थे जो खाक में, उन्हें तो जन्नत की सैर करवाई। नेक्स्ट स्टेज, दोस्ती और इश्क। दोस्ती और इश्क का फर्क कोई समझाए तो जरा, दोस्ती और इश्क का फर्क कोई समझाए तो जरा, इन दोनों की सीमाएं कोई बताए तो जरा, उसको पता नहीं चलता क्या है। इनके कानून से कोई वाकिफ तो कराए जरा, इनके कानून से मुझे कोई वाकिफ कराए तो जरा, हम दोनों में दोस्ती है या इश्क है, ये कोई हमें समझाए तो जरा। अभी नेक्स्ट स्टेज है, वी आर गेटिंग मोर इमोजीज एक मैसेज के साथ ही। तो आप तो बड़े दिलदार हो, आप तो बड़े दिलदार हो, अपने इस महंगे दिल को मेरी सस्ती शायरी पर यही कुर्बान कर दी। तो you get impressed, उसका कॉलर टाइट है। आपने हमारी रब से बराबरी करवाई है, आपने हमारी रब से बराबरी करवाई है, इसलिए तो दोस्ती की शुरुआत हुई है। आपकी चाहत है पाकीज़ा, आपकी चाहत है पाकीज़ा, तो हमने भी आपको दिल में अलग जगह दी है। आपकी चाहत है पाकीज़ा, तो हमने आपको दिल में अलग जगह दी है। आपके सीधे साधे प्यार में सच्चाई है, तभी तो हमने आपको इतनी इज्जत दी है, तभी तो हमने आपको इज्जत दी है, वरना गैरों की इतनी औकात कहा जिन्होंने अब तक हमारी परछाई तक नहीं छुई है। तो और 4 गमों की याद दिला दी। ये शायरी एक नशा है नवाबी, ये शायरी एक नशा है नवाबी, सबके बस की बात है। ये जाम झलकता है उन्हीं लबों से जिस दिल में उन एहसासों की कली है खिली। नशा जो है मेरी शायरी में वो शराब में नहीं, नशा जो है मेरी शायरी में वो शराब में नहीं। सुनकर झूम जाते हैं इस कदर लोग कि अब इन मैखानों की जरूरत ही नहीं। मैं झूम रहा हूं पर मैं न शराबी, मैं झूम रहा हूं पर न मैं शराबी, न शराबियों से कोई मेरा वास्ता। मैं झूम रहा हूं पर मैं न शराबी, न शराबियों से कोई वास्ता। क्या करे मेरे गली का रास्ता, मैखाने के सामने से गुजरता। बड़ी मुश्किल में है मेरा दिल का फैसला, बड़ी मुश्किल में है मेरे दिल का फैसला। एक तरफ है उसका घर, दूसरी तरफ मैखाने का रास्ता। इतना आसान नहीं शराब की आदत छूटना। फॉर द शराब यार, कॉम्प्लीमेंट फॉर देम जिनको आदत है शराब। वेलकम टू द क्लब। इतना आसान नहीं शराब की आदत छूटना, क्योंकि इसके सिवाय दुनिया में गम और खुशी को कोई यूं नहीं गले लगाता। शराब यूं ही नहीं आदत बन जाती है, शराब यूं ही नहीं आदत बन जाती है। इस तरह लोगों से सीधे दिल में यूं नहीं कोई उतरती है। लास्ट तो पता है इट इज एट एन न्यूट्रल स्टेज, पता है कुछ नहीं हो रहा है, सब माया जाल है। तो मैं वही हूं, मेरा दिल भी वही है, मेरी चाहत वही है, मेरा प्यार वही है। मैं वही हूं, मेरा दिल भी वही है, मेरी चाहत वही है, मेरा प्यार वही है। मेरा एतबार वही है, मेरा इंतजार वही है, मेरे जज्बात वही है, मेरे ख्वाब वही है। मेरी आंखों की नमी वही है, मेरे दिल का धड़कन वही है, मेरे दिल में बसी तेरी छवि वही है। तुम नहीं हो मेरे पास पर तुम्हें पाने की हसरत वही है। शायद ये सही नहीं है पर अब ये दिल मानता नहीं है, शायद ये सही नहीं है पर ये दिल मानता ही नहीं है। हमेशा लगता है मुझे तुम्हारी रूह मेरे पास यही है। कैसे कहूँ आज भी मेरी शायरी वही है, क्योंकि मैं भी वही हूँ, मेरा दिल भी वही है।